हेलो गॉयस, तो लेकर आए हैं आज डक्की भाई पाकिस्तानी नंबर वन यूट्यूबर के थंबनेल। आज इनके थंबनेल को देख के रोस्ट करेंगे। हाँ जी, तो ये कह रहे हैं कि दोस्ती टूट गई। अब दोस्ती टूट गई, बाबे से दोस्ती टूट गई, हमारी ज़िंदगी की पहली लड़ाई। यानी बाबे इनका पुराना दोस्त है। बाबे इनका काफ़ी पुराना दोस्त है। वो देखो थंबनेल देखो, वो पीछे से मुक्का दिखा रहा है, मुंह पाड़ा हुआ है, ये यहाँ से डर रहा है। अजीब बस अजीब कोई भी थंबनेल लगा लें। अच्छा जी, चोर आ गया। अब यानी कि चोर है या भूत है, समझ ही नहीं आ रहा है। सर्कल में उसको वो कर दिया और यहाँ से ये इतना परेशान हो रहा है। घर पर चोरी हो गई, डाकू सब कुछ ले गया, 25 लाख रुपए। यानी पहले जो अपनी बीवी का एआई बनाया था, उससे भी 20 लाख रुपए कमा गया था। ड्रामेबाजी देखा करो इन लोगों की, ड्रामेबाजी। मिलियन में तो सालों के व्यूज़ होते हैं। अच्छा जी, अगला इंटरनेशनल ट्रिप कहाँ जा रहा है? ट्रिप कहाँ जा रहा है या तू कहाँ जा रहा है भाई? अर्जेंट फ़्लाइट्स कैच करनी पड़ी हैं, मतलब ज़बरदस्ती। बस सामने 3 झंडे बना दिए, अमेरिका, इंग्लैंड और पता नहीं कौन सा है। उस पे इतने व्यूज़। यहाँ से जो बीवी देखा है, हाय हाय, हाथ यूँ करके खड़ी हुई, यहाँ से वो मुंह बना के खड़े हुए। थंबनेल देखा करो यार इनके, कसम खुदा की ऐसे कोई चुगत मारते हैं ये लोग। एक्सीडेंट हो गया भाई, एक्सीडेंट हो गया। हाथ पकड़ के बैठा हुआ है, झूठी पटियाँ शटियाँ करके। बस यानी कि कंटेंट तो देना है ना, कुछ भी कंटेंट देना है। मेरा एक्सीडेंट हो गया, फेक एक्सीडेंट प्रैंक ऑन नरूमन ससुराल देखा। अभी तो मैं नीचे पड़ा ही नहीं था, मैं समझ गया था फेक है, और वाकई फेक निकला। अच्छा जी, रजब से बदला। रजब खुद छपरी यूट्यूबर है, पता नहीं कौन है, कौन लोग देखते हैं इनको। और यहाँ से डक्की भाई से लड़ रहे, ओए भाई गिरेबान पाड़ रहे हैं एक दूसरे के, गाड़ी के पीछे छुप रहे हैं। उसके ऊपर रजब के भी व्यूज़ आ गए, इसके भी व्यूज़ आ गए। सही जा रहे हैं भाई, यही तो तरीका है इनका, यही तरीका है। पकड़ा गया, बाबे को लड़की के साथ पकड़ लिया। अभी ये बाबे से ऊपर लड़ा था, अब इसके साथ पकड़ लिया। मुंह फाड़ के खड़ा हुआ है साला छपरी यूट्यूबर नंबर वन। उस पर व्यूज़ देखो, इसी तरह से करते हैं भाई ये। यही सब करने लग जाए तो सब नंबर वन बन जाए। तो आज का यही रोस्ट है थंबनेल का, आगे मज़ीद लेकर आएंगे।